अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं कुकिंग फैंटेसी यूट्यूब चैनल और आज हम बना रहे हैं बीफ पैटी बर्गर। बहुत आसान है इसे बनाना। चलिए देखते हैं इसे बनाने के लिए हमें क्या क्या चाहिए। अदरक लिया है मैंने तकरीबन 1 टेबलस्पून के जितना, और लहसुन लिया है 5 से 6 जवे। ठीक है, और इसके साथ हरी मिर्चें ली हैं 3 से 4 अदद, और प्याज जो है 3 से 4 अदद ये भी। उसके बाद 1 टीस्पून सॉल्ट, हाफ़ टी स्पून गरम मसाला, 1/2 टीस्पून जो है ब्लैक पेपर एंड वाइट पेपर्स के साथ ही आधा किलो कीमा है। ठीक है, अब सबसे पहले हम फूड प्रोसेसर के अंदर डाल लेते हैं प्याज। इसको रफली मैंने कट कर लिया है क्योंकि फूड प्रोसेसर के अंदर ये ऑलरेडी चॉप हो जाएगा। प्याज, अदरक, लहसुन और हरी मिर्ची ये सब डाल के इसको एक दफ़ा चला लेते हैं ताकि ये थोड़े बारीक हो जाएं। ये देखें, ये हो गए बारीक। अब इसके अंदर कीमा भी डाल देते हैं, और कीमा डाल के इसके साथ स्पाइसेस भी डाल देते हैं, जिसमें काली मिर्च डाल दी, इसके बाद सफ़ेद मिर्च, फिर गरम मसाला और लास्ट पे नमक। ये सब भी डाल के इसको एक दफ़ा फिर चॉप कर लेते हैं ताकि सारे मसाले कीमे के साथ बहुत अच्छे से मिक्स हो जाए। और ये देखें, ये बहुत अच्छे से बारीक हो चुका है, पिस चुका है। अब इसको निकाल लेते हैं एक बर्तन में। ये तो रेडी है। ये देखें, इसको निकाल लिया एक बर्तन में। और ये देखें, यहाँ मैंने रखी हुई एक प्लेट में चीज़ है, मोज़रेला चीज़ क्वार्टर कप एंड चेडर चीज़ मोज़रेला कप। ठीक है, दोनों मिक्स करके रखी हुई है। ये भी हम पैटी में यूज़ करेंगे। अब हम बना लेते हैं इसके लिए पैटी। इसके लिए थोड़ा सा कीमा लेंगे हाथ में इस तरह से और उसको शेप देंगे। मैं आपको दिखाती हूँ कि इस तरह से। ये देखिए, इसको पैटी की एक शेप देनी है। ठीक है, और यहाँ रख देनी है। और अभी ये टूट रहा है, बिल्कुल फिक्र नहीं करनी है, बिल्कुल ज़बरदस्ती पैटी इसकी बन जाएगी। इसको इस तरह से फ्लैट कर दिया। ठीक है, इसी तरह से हम एक और पीस लेंगे क्योंकि हमने इस पैटी के अंदर ना चीज़ की फिलिंग करनी है, इसलिए हम 2 पैटी के अंदर चीज़ की फिलिंग करेंगे। ये देखें, इसको भी उसी तरह से फ्लैट कर लेते हैं इस तरह से। ये हो गया। और इसके बाद अब इसके अंदर चीज़ की फिलिंग करेंगे। ये आप अपने हिसाब से कम या ज़्यादा कर सकते हैं। ठीक है, ये चीज़ डाल दी। और इसके बाद अगर आपको इस तरह उठाने में प्रॉब्लम हो तो ये देखिए, स्पैचुला की मदद से उठा सकते हैं, बहुत इजीली हैंडल हो जाएगा। ठीक है, और इसके एजेस को इस तरह से लॉक किया और इसको राउंड शेप, पैटी वाली शेप जो है वो हम देंगे। इस तरह से भी हम कर सकते हैं। ये बहुत ही आसान और बहुत ही ज़्यादा क्विक तरीका है इसको शेप देने के लिए। ये देखिए, कितनी ज़बरदस्त राउंड शेप आ गई हमारी पैटी की शेप। ये देखें, ये तो बिल्कुल इसी तरह से सारी की सारी पैटी जो है वो तैयार करनी है। ये देखें, कितनी जल्दी हमारी पैटी तैयार भी हो गई। अब बस ये हो गई रेडी है। अब इसको हम रख लेते हैं एक प्लेट में, एक प्लेट। और इसी तरह से मैं बाकी की पैटी भी तैयार कर लेती हूँ। ठीक है, आधा किलो कीमे में से हमारी 4 पैटी बहुत इजीली बन जाएंगी। ठीक है, इस तरह से मैं बाकी की भी बना रही हूँ। और इसके साथ ही अगर आपने मेरा चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, और साथ ही बेल के आइकन को प्रेस करना बिल्कुल मत भूलिएगा ताकि मेरे आने वाली हर वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिले। ये देखिए, हमारी दूसरी पैटी भी रेडी हो गई। इसको भी प्लेट में रख लेते हैं, और इसी तरह से मैं बाकी की 2 भी तैयार कर लूँगी।
ये 3 तो हो गई हैं। अच्छा, आप देखें फ्राई पैन में हमने थोड़ा सा ऑयल डाला, तकरीबन 2 टेबल स्पून के जितना, और अब इन पैटी को हम कर लेते हैं फ्राई। इसको आपने लो फ्लेम पे फ्राई करना है, क्योंकि जो हमारा कीमा है ना वो बिल्कुल कच्चा है, ठीक है, इसलिए लो फ्लेम पे। और जब एक साइड से हो जाए इसको फिर टर्न कर देंगे इस तरह से, और इसी तरह से दोनों साइड से अच्छी सी गोल्डन ब्राउन होने तक हम इसको पका लेते हैं, ठीक है। ये देखें, ये तो हमारी हो गई, इनको हम प्लेट पर निकाल लेते हैं। और अब हम प्रिपेयर करते हैं बर्गर के लिए चीज़ी सॉस, ठीक है। उसके लिए मैंने एक फ्राई पैन में लिया है 1 टेबल स्पून के जितना बटर, ठीक है। अब इसके अंदर ऐड करते हैं 1 टेबल स्पून के जितना मैदा, ठीक है। और इसको अब हम भून लेते हैं अच्छे से, जल्दी जल्दी, ताकि ये बिल्कुल भी जले ना। इसको भून लेते हैं हम बस 1 से 2 मिनट के लिए। इसको भून लेने के बाद अब इसके अंदर हम आधा कप के जितना दूध जो है थोड़ा थोड़ा करके ऐड करना है, बिल्कुल एकदम से सारा ऐड नहीं कर देना, थोड़ा सा ऐड किया और उसको मिक्स किया। अगर पूरा एक साथ ऐड कर देंगे ना तो कुछ ज़्यादा ही लम्स बन जाएंगे, थोड़ा थोड़ा ऐड करते जाएंगे और इसको मिक्स करते जाएंगे। एंड ये जो लम्स आपको नज़र आने हैं, डोंट वरी, जैसे जैसे ये पकेगा ये लम्स बिल्कुल ख़त्म हो जाएंगे। बस इसको स्पून की मदद से इस तरह से मैश करेंगे, मुसलसल इसको हिलाएंगे और ज़बरदस्त सा एक सॉस जो है वो हमारा तैयार होगा। ये देखें, ये लम्स आप कंटिन्यूसली चलाएंगे ना, ये देखें बिल्कुल बिल्कुल फिनिश हो चुके हैं लम्स। अब इसके अंदर ऐड करते हैं स्पाइसेस, 1/4 टीस्पून सॉल्ट, 1/4 टीस्पून ब्लैक पेपर एंड 1/4 टीस्पून ही हल्दी। ये 3 स्पाइसेस इसके अंदर ऐड किए हमने, ठीक है। इसको अब मिक्स करते हैं और इसके बाद मिक्स कर लेने के बाद ये देखें मिक्स हो गया। अब इसके अंदर हम चीज़ ऐड कर देते हैं, जिस मैंने क्वार्टर कप ली थी मोज़रेला और क्वार्टर कप भी चेडर चीज़, ठीक है। ये थोड़ी देर पहले ग्रेट करके उसको फ्रीज़र में रखा हुआ था ना, इसलिए थोड़ी सी ये जमी हुई है, बट कोई नहीं, अभी मेल्ट हो जाएगी, ठीक है। और इसको अब हम करते हैं मिक्स। तो ये हमारी ज़बरदस्ती बर्गर के अंदर लगाने के लिए चीज़ी सॉस जो है ना वो तैयार हो जाएगी। और बस इसको ज़्यादा नहीं पकाना, सिर्फ इतना पकाना है कि चीज़ हमारी ये देखिए मेल्ट हो जाए, और बस इसका फ्लेम कर देंगे ऑफ, ये हो गई रेडी। अब हम कर लेते हैं अपने बर्गर्स को, बर्गर बंस, उनको फ्राई, बिल्कुल थोड़ा सा घी डाला और इतने बर्गर बंस को हम कर लेते हैं फ्राई दोनों साइड से। बहुत ज़्यादा नहीं करना, बिल्कुल थोड़ा थोड़ा सा करना है, जस्ट कि वो गर्म हो जाए, दैट्स इट। ओके, ये भी हो गया रेडी। अब हम कर लेते हैं असेंबलिंग। ये देखिए मैं आपको 2 बर्गर्स रेडी करके दिखाऊंगी, ठीक है। और असेंबलिंग के लिए सबसे पहले हम इसके अंदर लगाएंगे केचप, ठीक है, बेस में। और केचप लगा ली। अब इसके ऊपर हम रखेंगे बर्गर पैटी जो हमने तैयार की थी वो रखेंगे, और इसके ऊपर जो हमने बर्गर के लिए चीज़ी सॉस तैयार किया था ना, अब इसके ऊपर हम वो डालेंगे। बहुत सिंपल सा बर्गर मैं बना रही हूँ, बहुत जल्दी बन जाने वाला है, ठीक है। और सैलेड में आप कोई भी चीज़ डाल सकते हैं, मैं यहाँ पर यूज़ करूँगी कैबेज, बंद गोभी, ठीक है। आप चाहें तो इसके अंदर टमाटर रख सकते हैं, खीरे के स्लाइस करके वो रख सकते हैं, ठीक है, बट मैं यहाँ पर सिर्फ बंद गोभी यूज़ करूँगी। सैलेड में क्या क्या रखना है इट्स टोटली अप टू यू, ठीक है ना। मैंने यहाँ पे सिर्फ बंद गोभी रखूँगी। ओके, ये भी हो गई। और बस ये देखिए हमारे बर्गर, सिंपल से बर्गर जो है ना वो हो गए रेडी। देखा कितनी जल्दी, आपने के सामने कितनी जल्दी ये बन गए हैं, खाने में भी बहुत मज़ेदार है, ठीक है। इसके साथ आप फ्रेंच फ्राइज सर्व कर सकते हैं। और ये हमारे चीज़ी बर्गर जो है ना वो बिल्कुल रेडी हो चुके हैं। मैं आपको एक बर्गर जो है कट करके दिखाती हूँ।
इसके साथ ही अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ जल्दी से जाइए और सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ ही बेल के आइकन को प्रेस करना बिल्कुल मत भूलिएगा। ये देखें पैटी के अंदर चीज़, ठीक है, कितना ज़बरदस्त लग रहा है और खाने में भी बहुत ज़्यादा टेस्टी होगा। आप इस रेसिपी को ट्राई करें, मुझे बताएं आपको रेसिपी कैसी लगी। थैंक्स फॉर वॉचिंग। अब नेक्स्ट मुलाकात होगी आपके साथ एक न्यू रेसिपी के साथ। तब तक के लिए बहुत सारा अपना ख्याल रखें और अल्लाह हाफिज़।